हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज हब। खांसी का इलाज। खांसी के इलाज में प्याज का उपयोग। 1 किलो पानी में आधा किलो प्याज के टुकड़े, 400 ग्राम बूरा मिलाकर अच्छी तरह उबाल कर ठंडा करके छान कर 50 ग्राम शहद मिलाकर बोतल में भर लें। इसमें नित्य 2-2 चम्मच 4 बार पिएं। इससे खांसी ठीक हो जाएगी। खांसी के इलाज में शहद का उपयोग। सर्दी, खांसी, ज्वर होने पर 1 चम्मच शहद में चौथाई चम्मच पीसी हुई पीपल मिलाकर नित्य 3 बार खाएं। खांसी के इलाज में केले का उपयोग। केले का एक पत्ता लेकर छोटे छोटे टुकड़े करके तवे पर रख कर सेकें। ऊपर से तवे को थाली से ढक दें, जिससे पत्तों से उठ रही भाप, धुआं थाली पर जम जाए, बाहर नहीं निकले। जब पत्ते जल जाएं तो पीस कर राख बना लें और उस राख को ढकी हुई थाली में डालकर रगड़ें, जिससे थाली पर जमा कालापन राख में मिल जाए। यह 1 ग्राम एक पतासे या दूध की मलाई पर रखकर खाएं। इससे हर प्रकार की खांसी, कुकर खांसी भी ठीक हो जाएंगी। खांसी के इलाज में जीरे का उपयोग। 1 चम्मच जीरा और 1 चम्मच सौंफ पीसकर आधा चम्मच शहद में मिलाकर खाने से खांसी ठीक हो जाती है। ऐसी 3 खुराक नित्य लें। खांसी के इलाज में नारंगी का उपयोग। खांसी, जुकाम होने पर नारंगी के रस का 1 गिलास नित्य पीने से लाभ होगा। स्वाद के लिए नमक या मिश्री डालकर पी सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।